नमस्कार दोस्तों, शाम के करीब 6:30 बजे हैं और ये देखिए, ये एक बच्चा है, कंधे पर भारी भरकम बोरा लटका रखा है और अब ये आकर के यहाँ बैठ गया है। लगता है ये थक गया है। अभी हम इससे बात करेंगे। ये पानी पीने की इच्छा जाहिर कर रहा है, हम इसे पानी पिलाएंगे, लेकिन उससे पहले 1 मिनट इससे हम बात करेंगे। बेटा, क्या नाम है आपका? कन्हैया नाम है इसका। कितनी उम्र है? 9 साल का। 9 साल का कन्हैया 10वें साल में लगा है। कहाँ रहते हो? सुभाष कॉलोनी, बल्लभगढ़। तो कितने बजे निकले थे घर से? कितनी देर पहले? आधा घंटा से पहले घर से निकले थे और अब ये घूमते घूमते गलियों में घूमते घूमते यहाँ पर आप पहुँचे हैं। बेटा, बोरे में क्या है? बोरे में कांच है। क्या करोगे इसका? कांच को बेक करके ये दवाई लेंगे अपनी जुकाम की। जुकाम हो रहा है, ये बताया है इसने। ये बेटा, तुम रोज ये काम करते हो? और कभी कभी घर में कौन कौन है? पापा है और 5 भाई है, 1-2 नशेड़ी है ना, और 2-3 इसका कहना है घर में पापा हैं, 5 भाई हैं, पापा रिक्शा चलाते हैं और एक भाई नशेड़ी है, एक भाई कबाड़े की दुकान पे काम करता है। तुम्हारी माँ नहीं है? कहाँ है माँ? ये बच्चा बता रहा है इसकी माँ नहीं है, माँ गुजर चुकी है। कितने साल हो गए? 13 महीना के। जोर से बोलिए। 13 महीना के। इसका कहना है ये 13 महीने का था जब इसकी माँ गुजरी थी। नमस्कार दोस्तों, बने रहिए हमारे साथ, फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ।